भगवान मुझे इतने प्यारे अंकल आंटी को लूटने के लिए कभी माफ नहीं करेगा। तो आज मैं ऐसे ही ड्राइव पर गई थी एंड तभी अचानक से मेरी नजर पड़ी एक घर पर जहाँ भर भर कर पौधे लगे हुए थे। मैं अभी बस पौधे ही देख रही थी कि तब तक मैं आंटी बाहर आई एंड बाय गॉड वो इतनी स्वीट थी कि मैं क्या ही बताऊं। मैं तो बस एक मिर्ची वाले गुड़हल की कटिंग लेने वाली थी पर वो तो मुझे अंदर अंदर घुसकर बोल रही थी कटिंग्स लो। मैं रुक भी जा रही थी कि बस अब रहने देते हैं बट आंटी मुझे एकदम अंदर अंदर जाकर कटिंग्स निकालने बोल रही थी, ऊपर से लंबे लंबे स्टेम्स के। मुझे कभी कभी लगता था कि इतने काइंड और जेनरस लोग अब इस दुनिया में नहीं है बट आज ये आंटी मुझे मेरी दादी माँ की याद दिला दी। मैंने हजारों बार थैंक यू बोला उन्हें बट फिर भी मुझे पता नहीं क्यों लग रहा था कि इट वाज नॉट इनफ। मैं कुछ दिनों में पक्का इनके लिए कुछ गिफ्ट्स लेकर जाऊंगी। खैर मैंने सारी कटिंग्स को कार में डाली एंड ले आई अपने घर। ऐसे और वीडियोस के लिए जरूर सब्सक्राइब